Assalamualaikum friends, once again welcome to our video. My name is Mohammad Ibrar and today in this video we are going to talk about the foundations design. In this video you will able to know how to construct, how to make a foundation, because in this video we are going to talk about three main parts, three main things that we need. On the number one, we have a width of foundation, that how much width of foundation you will need, you will have to provide. On the number second, we have the depth, how much depth you have to provide. And on the number third, we have the thickness of concrete block, that how much you have to provide thickness of concrete block. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन तीन चीज़ों के बारे में कि कितनी गहराई आप फाउंडेशन की रखते हैं, कितनी बुनियाद की गहराई होनी चाहिए, कितनी उसकी चौड़ाई होनी चाहिए, और कितने उसमें जो कंक्रीट ब्लॉक इस्तेमाल होता है उसकी थिकनेस, मोटाई होनी चाहिए। तो आज हम इस वीडियो में इन तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, इफ़ यू आर न्यू टू आवर चैनल, बी श्योर टू सब्सक्राइब इट एंड आल्सो प्रेस द बेल आइकन टू गेट नोटिफिकेशन ऑफ ऑल माई अपकमिंग वीडियोज़। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो नाउ वी आर हेयर एंड नाउ वी टॉक डिज़ाइन ऑफ फाउंडेशन। तो डिज़ाइन ऑफ फाउंडेशन के बारे में बात करेंगे। मैंने आपको तीन चीज़ों के बारे में बताया था, थ्री मेन थिंग्स। ऑन द नंबर फर्स्ट वी हैव विड्थ ऑफ फाउंडेशन। द विड्थ ऑफ द वॉल इज़ केप्ट इन प्लेस दैट द टोटल लोड ऑन द वॉल कैन बी डिवाइडेड अकॉर्डिंग टू द बेयरिंग कैपेसिटी। तो यहाँ पे बताया हुआ है कि जो चौड़ाई है वो इस कदर रखी जाती है कि जो उस पर जो है आने वाला तमाम लोड, जो बुनियाद पर तमाम लोड वाल पर आएगा, वो लोड जो है आसानी से ज़मीन की क़ुव्वत बर्दाश्त के मुताबिक ज़ेर ज़मीन जो है मुंतकिल हो सके। तो इसके बारे में यहाँ पे ये कहा गया। और नेक्स्ट यहाँ लिखा है द फॉलोइंग फार्मूला इज़ यूज टू डिटरमाइन द विड्थ ऑफ द बेस टू बिल्ड अ सिंपल बिल्डिंग ऑन द ऑर्डिनरी सॉइल। तो आगे जो फार्मूला आ रहा है उसमें आम किस्म की मिट्टी पर, जो सिंपल मिट्टी होती है, तो उस पर हम सिंपल किस्म की बिल्डिंग जो बनाएंगे उसके लिए जो बेस बनेगी, फाउंडेशन बनेगी, उसकी विड्थ किस फार्मूले से मालूम की जाएगी वो आगे बताया हुआ है। इसको हम थंब रूल भी कहते हैं। तो ये हमारे पास होता है विड्थ बराबर है, विड्थ इज इक्वल टू 2t प्लस 30, ये सेंटीमीटर्स के लिए है। इफ़ यू आर यूजिंग इन डायमेंशंस इन सेंटीमीटर, सो यू विल पुट दिस, and if you are using dimension in inches, so you use width is equal to 2t plus 12. So what is t in this formula that we are using? T is actually is the thickness of wall. The following formula is used to build the foundation of more than two-story buildings. यानी कि अगर आप एक से ज़्यादा आपके पास जो इमारत है मंजिलों वाली, तो उसके लिए आप अलग एक फार्मूला इस्तेमाल करेंगे जिसको हम कहते हैं P डिवाइडेड बाय PB। इसमें अब P जो है टोटल लोड है जो फाउंडेशन पर जो है आ रहा है मुकम्मल, और PB जो है वो है सेफ बेयरिंग कैपेसिटी, सॉइल की जो है सेफ बेयरिंग कैपेसिटी है। नेक्स्ट है हमारे पास डेप्थ ऑफ फाउंडेशन। ऑन ऑर्डिनरी सॉइल द डेप्थ ऑफ सिंपल फाउंडेशन कैन बी डिटरमाइंड बाय यूजिंग फॉलोइंग रैंकन्स फार्मूला। तो यहाँ पे जो है रैंकन के इस फार्मूले की मदद से जो है ना, हम इसकी डेप्थ मालूम कर लेते हैं कि कितनी हमको जो है डेप्थ रखनी चाहिए, इसकी कितनी हम प्रोवाइड करें इसको। तो हमारे पास जो फार्मूला है वो आगे स्क्रीन पे है, आपको दिख ही रहा है वाइट बोर्ड पे। तो अब इसके अंदर जो PB है, स्टार्ट पे जो ऊपर लिखा हुआ है PB, वो होता है PB एक्चुअली में सेफ बेयरिंग कैपेसिटी होती है सॉइल की। अब इसमें जो W है उसको हम कहते हैं ये यूनिट वेट ऑफ सॉइल। अब ये जो एफ दिया हुआ है एंगल ऑफ रोपोज ऑफ द साइड, ये एंगल है, एंगल होगी इसमें डिग्री में एंगल होगा, और ये लगेगा साइन के साथ, जो है साइन थीटा, यानी कि साइन की कीमत के साथ जो एंगल की कीमत लगती है ये वहाँ पर लगेगा। तो ये आपको क्वेश्चन में गिवन होता है। तो अब लास्ट पे हमारे पास थर्ड पे आती है थिकनेस ऑफ कंक्रीट ब्लॉक। तो इसमें हम बात करेंगे थिकनेस कंक्रीट ब्लॉक की कितनी हमें जो है प्रोवाइड करनी चाहिए, जो हम बेस में नीचे कंक्रीट डालते हैं उसकी जो मोटाई होती है वो हम कितनी जो है मुहैया करें। The thickness of concrete block that we provide in foundation can be determined by following formula. तो अब यहाँ पे हम वो फार्मूला है हमारे पास नीचे, J√3P/m। तो यहाँ पे अब जो J है, J हम ऑफसेट ऑफ बेस कंक्रीट, ये जो कंक्रीट बेस पे कंक्रीट होती है उसका ऑफसेट होता है,
और अगर आप सेंटीमीटरों में ले रहे हैं तो इसको आप 15 ही लेते होते हैं। अगर आप इंचों में इस्तेमाल कर रहे हैं पैमाइशें आपकी इंचों में है तो उसके लिए आप इसको 6 ही इस्तेमाल करेंगे। इसकी जो है मिकदारें, ये जो क्वांटिटी है ये एक ही होती है, यानी कि मुकर्रर होती है। तो नेक्स्ट जो पी है 3 के साथ हमारे पास फार्मूला में पी लगा हुआ है। पी जो है वो सेफ बेयरिंग कैपेसिटी है सॉइल की। आगे हमारे पास जो नीचे एम है, एम है मॉडुलस ऑफ रप्चर ऑफ कंक्रीट। तो इसकी मिकदार भी जो है ना 2.46 से लेकर 5.27 के पर सेंटीमीटर स्क्वायर की के दरमियान होती है। तो ये जो लिमिट लिखी है इसी के दरमियान ये कीमत होती है, इससे ना ज़्यादा होती है, 5.27 से ज़्यादा नहीं होगी और 2.46 से आप जो है इसको कम नहीं रख सकते। तो ये 3 चीज़ें थी मेन जो मैंने आपको बता दी हैं। आपको जब भी आप बुनियाद बनाएं तो उसमें 3 चीज़ें मेन होती हैं जो आपको मालूम करना लाजमी होती हैं, वो मैंने आपको बता दी हैं। तो आप इनकी मदद से जो है आसानी से आप फाइंड कर सकते हैं कि हम कितना जो है प्रोवाइड उसको कर दें। So these are the three main things that you need before starting your foundation. Hope you find it helpful. If you need any information or if you have any question, you can ask us by commenting below this video. Like this video, share this video, and also subscribe our channel to get informative videos related to civil engineering, and also press the bell icon to get notification of all upcoming videos. Take care. Bye bye. Everything changes.